दोस्तों, अपनी गली में तो कुत्ता भी शेर होता है, ये कहावत तो आपने सुनी होगी, लेकिन आज इसे होते हुए भी देख लो। इस वीडियो में एक मोहल्ले के अंदर रात के समय में एक कुत्ता रास्ते से जा रहा होता है। तभी इस दीवार के पीछे से एक खूंखार लेपर्ड छलांग मार के आता है और उस कुत्ते को खाने के लिए उसके ऊपर हमला कर देता है। लेकिन इस लेपर्ड को क्या पता था कि इसकी ये चाल इसी के ऊपर भारी पड़ जाएगी, क्योंकि ये कुत्ता तो बहुत ही बहादुर था। ये इस लेपर्ड से बिना डरे उसे अपनी जपेट में लेकर अपने मुंह से उसकी गर्दन को बहुत तेजी से दबा लेता है और काफी देर से उस लेपर्ड की गर्दन दबोचने के बाद जब ये कुत्ता उस लेपर्ड को छोड़ता है, वो लेपर्ड तुरंत यहाँ से डर के भाग जाता है।